हे गाइस, वेलकम दिस ब्लॉग एंड गुड मॉर्निंग। तो उम्मीद करता हूँ मैं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम मतलब साल भर के बाद आज लैपटॉप पे टाइपिंग करने जैसे कि दिखा देते हैं। और मैं अभी टाइपिंग करने वाला हूँ, देखते हैं मेरा टाइपिंग स्पीड क्या है, क्योंकि साल भर हो गया मेरा फ़ोन लैपटॉप चलाए हुए। तो आज फर्स्ट टाइम चलाने जा रहा हूँ लैपटॉप, और देखते हैं मेरा टाइपिंग स्पीड क्या निकल के आ रहा है। सो गाइस, ये जैसे कि दिखा देते हैं कौन सा टाइपिंग है। फ्री टाइपिंग टेस्ट, टाइपिंग स्पीड, ठीक है। तो अभी स्पीड करेंगे टाइपिंग, देखते हैं क्या मेरा स्पीड आ रहा है, जो कि साल भर के बाद हम ट्राई करने वाले हैं। तो देखते बने रहिए हमारे इस वीडियो में क्या कुछ निकल रहा है मेरा टाइपिंग स्पीड। सो गाइस, अभी हम करेंगे इसको 5 मिनट पे। 5 मिनट वाला हो गया, ये रहा मेरा जो आने वाला है, टाइपिंग करने वाले हैं इस चीज़ है। तो दिखाते हैं आपका टाइपिंग स्पीड लास्ट। सो फाइनली गाइस, देखते हैं मेरा टाइपिंग स्पीड क्या निकला। अभी दिखाते हैं 5 मिनट मेरा कंप्लीट हो गया। इसमें ये 8 आ गया है, 8 है। और देखते हैं टाइपिंग स्पीड लगभग 28 मेरा। सो गाइस, मेरे को विश्वास ही नहीं हो रहा कि मेरा 28 का स्पीड साल भर के बाद हुआ है। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट। यू टाइप एट द 5 मिनट्स टाइपिंग टेस्ट, योर स्पीड वाज 28 WPM विथ 19% एक्यूरेसी, मतलब सही है मेरा 19%। सो गाइस, साल भर के बाद मैंने टाइपिंग कर मतलब किया, और मतलब 5 मिनट में मेरा 28 का स्पीड आया है। तो अभी देखते हैं क्या कुछ करते हैं आगे मेरा वीडियो। सो गाइस, आज मस्त फर्स्ट क्लास धूप निकला हुआ है, आज मौसम फ्रेश है। और ये होटल है, अभी इसका काम चल रहा है। तो अभी देख रहे हैं कितना बड़ा है, लगभग 20 ताला है। और ये धूप काफ़ी ज़्यादा टाइट निकला हुआ है, आज मौसम सही है पूरा। सो हे गाइस, अभी हम जा रहे हैं थोड़ा एक दुकान में, क्योंकि हमको कुछ सामान खरीदना था। तो अभी सामान खरीदने के लिए जाना है थोड़ा मार्केट में, और देखते हैं क्या कुछ खरीद रहे हैं। जैसे कि अभी हम दुकान देते हैं हम आपको, फिर आप 12:25, सॉरी 24 मिनट। तो अभी हम जा रहे हैं दुकान में, क्या कुछ खरीदना है दिखाते हैं वहाँ पे आ जाके आपको। तो आज मौसम भी फ्रेश है, तो देखते हैं। सो गाइस, अभी हम जा रहे हैं, नीचे जाएंगे रसोई। रहा गेट, गेट को करेंगे ओपन। सो फाइनली गाइस, हम आ गए हैं बाहर। अभी देख रहे हैं ये रूट है, और ये जाएगा सीधे दुकान के पास। रहा पतला रोड है। आलू ले लेते। अभी तो हम शॉपिंग करके निकल गए। ये रहा मेरा सामान जो हम खरीदे गए थे। अभी दुकान पास में था, तो इसलिए टाइम नहीं लगा। तो आते हैं हम, फिर वापस से आ गए यहाँ घर के लिए। So guys, अभी टाइम नहीं लगा क्योंकि दुकान पास में था, तो उतना टाइम नहीं लगा। तो हमें वापस आ गए, वापस से ये रहा सामान और ये सीढ़ी। सो गाइस, अभी देखिए यहाँ से इधर से गए थे हम मार्केट के लिए, तो अभी वापस से आ गए खरीद के। आलू है, प्याज है, मिर्चा है। अभी मस्त बन रहा है चावल। उसके बाद सब्जी बनेगा, सब्जी सुबह का है, नाश्ता था, अभी बन जाएगा। उसके बाद अभी बनेगा मस्त खाना, गर्मा गर्म खाना खाएंगे हम लोग। तो दिखाते हैं क्या कुछ बन रहा है। अभी तो आलू प्याज सब कुछ आ गया है, तो अभी बनने वाला है। अभी दिखाते हैं क्या कुछ बन रहा है। सो गाइस, मस्त धूप निकला है आज, मौसम काफ़ी आज अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। क्योंकि मस्त लग रहा है, धूप कितना टाइट निकला हुआ है, पार्किंग के साइड पूरा गाड़ी लगा हुआ है। अभी हम दिखा रहे हैं मौसम यहाँ, अभी शाम को हो रहा है, लगभग 4 बज रहा है। देखिए मौसम काफ़ी बारिश के जैसा मौसम बन गया है। और एक आंटी आई हैं हमारे यहाँ। आंटी, क्या सवाल खबर? तो ये सिर्फ नेपाली बोलती हैं, नेपाली, और इनको हिंदी उतना बोलने आता नहीं है। हिंदी बोल लेती हैं? हिंदी आउँदैन किन आउँदैन? आउँछ आउँदैन, ओन्ली नेपाली बुझ्छ। सो गाइस, आंटी को सिर्फ नहीं हिंदी समझने आता है, लेकिन बोलने नहीं आता है। तो अभी हो गया पूरा बारिश, अभी हवा चल रहा है, तो अभी बारिश आएगा। और ये आंटी आई हैं हम लोग से मिलने के लिए। तो अभी दिखाते हैं, और कुछ को लग गया है थोड़ा सा भूख, तो अभी खाते हैं। ये बादाम पकौड़ा मिलेंगे प्लेट में, देखते हैं कैसा है, दिखाऊंगा पकौड़े दिया था।
ये इंडिया का बादाम पकौड़ा है, हम लाए थे क्योंकि नेपाल में पता नहीं मिलता है कि नहीं।